नमस्कार फ्रेंड्स, अभी अपने पास ये सेट आया है रिपेयरिंग के लिए सोनी का। इसका मॉडल नंबर देख लीजिए पहले। मॉडल है इसका SA WS 500 RF। ठीक है, तो इसको हम जैसे ऑन करते हैं इसको ऑन करेंगे तो इसमें साउंड डिस्टरबेंस आती है, तो उसकी वजह से कुछ देर बाद प्रोटेक्शन में चला जाता था। ये देखते हैं। सेंटर स्पीकर में आ रही है ना साउंड, ये अगर इस तरह से आती रहेगी तो कुछ देर बाद ही प्रोटेक्शन में चला जाएगा। तो आज इसी को हम क्लियर करेंगे। ये देखिए, ये साउंड आएगी, इस टाइप की साउंड जो है ये एम सेक्शन से फॉल्ट निकलेगा। इसको चलिए खोलते हैं। तो यहाँ से सिंपल ये नट खोलने हैं, इसके ये वाले 6 पेज हैं नट है, इसको खोलेंगे और ये तुम्हारा बाहर आ जाएगा और इसको आराम से बाहर की तरफ खींचना है। और पहले यहाँ पर जो कनेक्टर लगे हुए हैं, एक ये वाला कनेक्टर, ये वाला और ये वाला निकाल लेना है। इसके बाद ये पूरा बाहर आ जाएगा। तो इसको रखिए साइड में, इसको रखिए यहाँ पर। तो इसका ये खोल लेना ऊपर का, और इससे हम थोड़ी सफाई कर देते हैं। तो इसमें जो यहाँ पर रेजिस्टेंस लगी हुई है, ये सभी चेक करनी है। इनमें से फॉल्ट निकलेगा, इनमें से चेक करनी है सारी। देखा, तो ये सभी रेजिस्टेंस जो हैं 47 ओम्स की हैं। तो ये देखिए, ये 47 आ रहा है, ये ठीक है। इसके साथ में एक रेजिस्टेंस है, ये ख़राब है। और ये ठीक है, ये भी ठीक है। एक इसमें ये 51 ओम्स दिखा रही है, एक ये भी चेंज करनी है। और एक यहाँ पर ये आ रही है ना, 47 की जगह थी, कितनी सारी है, इतनी ज़्यादा रेजिस्टेंस बन रही है, तो इसको चेंज करना पड़ेगा। 2 रेजिस्टेंस हमारी ख़राब है। चलिए चेंज करके देखते हैं। फिर हमें बोर्ड में से निकाल रहे हैं रेजिस्टेंस। इसमें 47 ओम की रेजिस्टेंस है, तो 2 रेजिस्टेंस निकालेंगे। एक तो पहले हम यहाँ से निकाल लेंगे।
तो ये हमारी रेसिस्टेंसर हमने लगा दी है। एक हमारी ये चेंज हुई है और एक हमारी ये चेंज हुई है। चलिए एक बार मीटर से और चेक कर लेते हैं। पापा कुछ जूम कर सकते हो? जूम करके दिखा दूंगा। ये देखिए मीटर देगा 47 ओम से आ गई। ठीक है, और एक यहाँ पर ये भी हमारा ओके। चलिए इसको चेक करते हैं उससे लगा के। अंदर दे। तो हमने कंप्लीट फिट कर दिया है और अब डिस्टरबेंस नहीं आ रही है। ये सेंटर में स्पीकर में प्रॉब्लम आ रही थी, सेंटर में हमने ये कनेक्टर लगाया हुआ है, अब डिस्टरबेंस नहीं है। साउंड टेस्ट करते हैं एक बार। तो अब हमारे किसी साउंड स्पीकर में डिस्टरबेंस नहीं रही, ओके हो गया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।